हमारे पास आया है भाई एसएस का सुप्रोमो मॉडल, जो कि भाई पूरा फेस पे से भी डैमेज है, टॉप पे से भी डैमेज है, जैसे कि आप देख सकते हैं पूरा। जैसे हमने पहले भी रिपेयर किया हुआ है, बट अभी अदर साइड से टो से गया हुआ है। तो आज इसे करेंगे रिपेयर, ये से करते हैं रिपेयर।